Now here children, we will try to understand how to find out the missing number in subtraction equation. EQUATION. Okay? So here also you will find out three type of question. One by one I will explain each type. And as the first type is very easy, as you all know the subtraction. So, but here we have three terms. The first one, this bigger number is called minuend. इसे हम क्या बोलते हैं? Minuend. Many times I have repeated. And the number which is being subtracted is called subtrahend. That means 16 is our subtrahend. And here the answer which we get after subtracting the subtrahend from the minuend is called difference. So this is the difference. So difference, how to find out difference is very easy, because here simply you have to perform subtraction, or you can subtract by writing these number in column form. So here the 53 is the bigger number, and in subtraction we always write on the bigger number first, but before that never forget to put the places. Aap place dena kabhi nahi bhuloge. So always make it habit to write down the places first. So 53. So here 53 mein, what is the place of 3? It's ones. The place of 3 is ones. So here just below the O we will write down 3. And the place of 5 is tens. So just below the T we will write down the 5. Then we write down the smaller number or our subtrahend. At 16. So here in 16, 6 is at ones place. So in ones row below 3 we will write down 6. And here 1, and then we perform the subtraction. So here again children, this is the subtraction with borrow, because we have to subtract the bigger number from this smaller number 3, and it is this is only possible when this take borrow from this 5 tens. So jaise hi ye borrow dega, as it gives borrow, ye borrow dega, it becomes 1 less. Ye jaise hi dega kya hoga, ek iske paas kam ho jayega, so it becomes 4. और ये जैसे ही देगा कितना देता है, ये 10 है ना, ये 10 देगा, और 3 इसके पास ऑलरेडी है, तो टोटल कितना होगा 13. तो टू मेक इट इजी, आप यहाँ 10 ना लिख करके आप आराम से इसको यहाँ पे 1 इसके लेफ्ट साइड में अगर लिख दोगे तो इट बिकम्स 13. ओके, नाउ वी हैव टू सब्ट्रैक्ट 6 फ्रॉम 13, एंड वी कैन सब्ट्रैक्ट इट. 6 को अगर हम 13 से घटाएंगे तो हियर वी विल गेट 7. And here in tens row we have to subtract 1 from 4, we will get 3. That means our answer will be here 37. So this first type of question you all can solve easily. But here in second type of question, find the missing number. Here the minuend is given and the difference is given, and you have to find out the subtrahend. Yahan aapko subtrahend pata karna hai. अब एक चीज़ आप सभी बच्चे ध्यान दो, ध्यान से समझ लीजिए कि व्हेन वी फाइंड आउट द मोर, मोर मीन्स बड़ा नंबर या ज़्यादा, देन वी यूज़ टू ऐड द गिवन नंबर्स. अगर हमें बड़ा नंबर या ज़्यादा पता करना है तो हम क्या करते हैं, ऐड करते हैं. और जब नंबर लेस यानी कम होता है देन वी यूज़ सब्ट्रैक्ट. तो हम क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट. घटाने से ही यानी सब्ट्रैक्ट करने से ही क्वांटिटी क्या हो जाती है, लेस, और ऐड करने से क्वांटिटी क्या हो जाती है, मोर, या कोई नंबर क्या हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है. जैसे 3 में अगर हम कुछ भी ऐड करेंगे, इफ़ वी ऐड एनीथिंग इन 3, इफ़ वी ऐड एनीथिंग इन 3 डेफिनेटली इट बिकम्स मोर देन 3. कुछ भी ऐड करेंगे, 1 भी ऐड करेंगे तो 4 हो जाएगा, 2 भी ऐड करेंगे तो 5 हो जाएगा, क्या होगा, ये ज़्यादा होगा. लेकिन अगर हम 3 में कुछ भी सब्ट्रैक्ट करेंगे, जस्ट लाइक 1 भी सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या होगा, कम हो जाएगा. यानी टू गेट द स्मॉलर नंबर वी यूज टू सब्ट्रैक्ट, टू गेट द ग्रेटर नंबर वी यूज टू ऐड. तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है ना. टू गेट द बिगर नंबर वी यूज टू ऐड, टू गेट द स्मॉलर नंबर वी यूज टू सब्ट्रैक्ट. So now let us come to this question. So here children,
लेट अस फाइंड आउट कि यहाँ जो नंबर होगा वेदर इट विल बी स्मॉलर और द बीकर. ये जो नंबर होगा दिस वेदर दिस विल बी स्मॉलर देन 42 और बिगर देन 42. सो हियर वी आर सब्ट्रैक्टिंग समथिंग, वी आर टेकिंग अवे समथिंग फ्रॉम 68. वी आर टेकिंग अवे, कुछ हम कम कर रहे हैं. तो 68 से ज़्यादा तो हम यहाँ कुछ लिख सकते नहीं. वी कांट राइट डाउन एनी नंबर विच इज़ मोर देन 68 हियर. जस्ट लाइक हियर वी कांट राइट डाउन 69 हियर. यहाँ हम 69 बिकॉज वी कांट सब्ट्रैक्ट और वी कांट टेक अवे अ नंबर विच इज़ मोर देन दिस नंबर. अंडरस्टूड चिल्ड्रेन? 68 से हम वही नंबर सब्ट्रैक्ट करें जो 68 से कम होगा, जो 68 से छोटा होगा. अंडरस्टूड? सो वी कांट टेक अवे, वी कांट टेक अवे. मान लीजिए आपके पास 3 है, सो वी कांट टेक अवे 5 फ्रॉम 3 ना. वी कांट अवे 5 फ्रॉम 3, दैट मीन्स वी कैन टेक अवे लेजर नंबर. यहाँ 3 से छोटा नंबर ही हमें सब्ट्रैक्ट करना है. तो सेम हियर विल हैपन. सो हियर ऑल्सो यहाँ जो भी नंबर होगा डेफिनेटली दैट नंबर विल बी स्मॉलर देन द 68 से छोटा होगा. एंड अगेन चिल्ड्रेन, व्हेन वी हैव टू फाइंड आउट द स्मॉलर नंबर और लेजर नंबर वी यूज टू सब्ट्रैक्ट. तो यहाँ जो दो क्वांटिटी दिया हुआ है 68 और 42, तो हम यहाँ क्या करेंगे, वी विल सब्ट्रैक्ट 42 फ्रॉम 68, देन वी फाइंड आउट आवर आंसर. जो भी दो नंबर है उसमें छोटे नंबर को बड़े नंबर से आप घटा दोगे. ओके, सो आफ्टर सब्ट्रैक्टिंग 42 फ्रॉम 62, यू कैन सब्ट्रैक्ट दिस हियर ऑल्सो. आप इसको वंस टेंस लिख कर 68 ऊपर में एंड देन 42. When we subtract, here we will get 6 and here 2, 26. So here we will get 26. Let us check our answer. अब हम इसको check करते हैं कि whether our answer is right or wrong. So let us check 68 ऊपर and then 26. Should we get 42? Ones, tens. 8 minus 6, here we will get 2. And 6 minus 2, we will get 4 as our answer here, as our difference is here. That means our answer is correct. Okay, children? Let us solve one more question of the same type, just like here. 70 minus dash is equal to 32. Okay, children? Again here, यहाँ पे we can write down or we will write down the number which is definitely smaller than 70. यहाँ हम वही number लिखेंगे जो 70 से छोटा होगा. 70 से बड़ा number हम यहाँ लिख नहीं सकते हैं क्योंकि we can't take away a bigger number or 71 or 72 or 73, any number which is more than 70 from this 70. हम subtract नहीं कर सकते हैं. So here we will write down the number which is less than the 70. That means here also we will subtract 32 from 70. And you can subtract it by arranging it in the vertical or column form. When we arrange, jab hum arrange karke subtract karenge children, here we will get 8 and then 38. Yes, here we will get 38. You can check your answer also. आप इसको subtract करके check कर लीजिएगा. Just like here, 70 और 32, ones tens, 0 से 10 जाएगा नहीं, so it will take borrow. ये 6 हो जाएगा जैसे ही subtract करेगा, borrow देगा और ये 10 हो जाएगा. Here we will get 8 and 6 minus 3, 38. Okay children, now let us understand third type of question. Here, the minuend is missing. Minuend गायब है और सब्ट्रैहेंड इज गिवन एंड द डिफरेंस इज गिवन. नाउ अबाउट द नेचर ऑफ मिन्यूड. हम मिन्यूड के बारे में थोड़ा सा सोचते कि जो मिन्यूड होता है, आप यहाँ भी देख सकते हो, मिन्यूड इज ऑलवेज मोर देन बोथ द नंबर. मिन्यूड हमेशा बड़ा होता है ना. मिन्यूड हमेशा बड़ा होता है फ्रॉम द सब्ट्रैहेंड एंड द डिफरेंस बोथ. Just like here also children, we can check. 53 is our minuend
and this is more than the 16 and 37 both. Here also, yani minute is always more, is always a greater number than our subtrahend and the difference. तो बड़े नंबर के लिए हम क्या करते हैं, टू गेट द मोर और टू गेट द ग्रेटर नंबर वी यूज टू ऐड. दैट मीन्स टू फाइंड आउट द मिन्यूट ऑलवेज इन सब्ट्रैक्शन इक्वेशन वी विल ऐड सब्ट्रहेंड एंड द डिफरेंस. दैट मीन्स हियर 23 प्लस 69 करेंगे तो जो आएगा वो हमारा आंसर होगा. यू कैन ऐड दिस टू नंबर बाय अरेंजिंग इन कॉलम फॉर्म 69. आप एडिशन में बड़े नंबर छोटे नंबर किसी को भी ऊपर लिख सकते हो, बट इट शुड बी अकॉर्डिंग टू देयर प्लेसेस. 9 + 3 = 12. 1 कैरी विल बी शिफ्टेड टू द टेंस रो. नाउ हियर इन टेंस रो चिल्ड्रन 1 + 6 = 7, 7 + 2 = 9. सो 92 इज आवर मिन्यूट. लेट अस चेक आवर आंसर. ओके, दैट मीन्स व्हेन वी सब्ट्रैक्ट 23 फ्रॉम 92 वी शुड गेट 69. Ones, tens, write the bigger number first, 92, and then the smaller number 23, and then subtract. We can't subtract 3 from 2, so again it will take borrow. Jaise ye borrow dega, kya ho jayega? 8, 1 less, and this will become 2 to 12. 2 se kya ho jayega ye? 12. As I have explained, why it will become 12? Kyun ho jayega? Because ye 110, 10 ones plus 2. So it will become 12. So here we have written 1 to the left. We will write down 1 to the left of 2. Now we will subtract 3 from 12 children. We will get here 9. And 2 from 6, we will get here 6. At 69 is our difference. हमने चेक भी कर लिया, जब हम इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे हमारा 69 आंसर आ गया. दैट मीन्स आवर आंसर दिस मिन्यूट इज करेक्ट. तो यहाँ भी हमारे पास एक जनरल, मैं एक फॉर्मूला आप सबको बता दे रही हूँ, इट्स वेरी इजी. सो दिस इज़ कॉल्ड चिल्ड्रन मिन्यूट. इसे हम मिन्यूट कहते हैं, MINUEND. दिस इज़ द प्लेस ऑफ मिन्यूट. जो फर्स्ट डिफरेंस में, किसी भी डिफरेंस इक्वेशन में जो फर्स्ट नंबर और द बिगर नंबर होता है वो मिन्यूट होता है, एंड द सेकेंड नंबर और स्मॉलर नंबर इज कॉल्ड सब्ट्रहेंड, SUBTRAHEND, subtrahend, and the final answer which we get after subtract is called difference, difference, DIFFERENCE. Okay, so difference. So minuend का equation क्या होगा? अगर हमें minuend find करना है, तो हमने क्या किया? Because minuend is always more, it must be greater than both the number. डिफरेंस और सब्ट्रहेंड से क्या होगा? बड़ा होगा. तो बड़ा के लिए हम क्या करेंगे? मोर के लिए वी विल ऐड. किसको किसको ऐड करेंगे? सब्ट्रहेंड प्लस डिफरेंस. यहाँ मैं डिफरेंस को शॉर्ट फॉर्म में लिखी हूँ, DIFF. ओके, सब्ट्रहेंड, इट्स डी नॉट टी. ओके, नाउ व्हेन वी हैव टू फाइंड आउट सब्ट्रहेंड, इन तीनों में से दो हमेशा गिवन रहेगा और एक आपको फाइंड आउट करना होगा. व्हेन वी हैव टू फाइंड आउट सब्ट्रहेंड, तो सब्ट्रहेंड क्या होता है? छोटा होता है, स्मॉलर. तो इसके लिए हम क्या करते हैं? मिन्यूट, MINUEND, मिन्यूट माइनस डिफरेंस करते हैं. यहाँ हमने क्या किया बच्चों? प्लस. एंड हियर वी हैव टू डिफरेंस, वी हैव टू सब्ट्रैक्ट. और डिफरेंस, इट्स वेरी इजी. डिफरेंस तो हमेशा आसान है आप लोगों के लिए, सिंपल है. मिन्यूट शॉर्ट फॉर्म में MINUEND पूरा ही लिख दे रहे हैं, मिन्यूट माइनस सब्ट्रहेंड. जगह नहीं है बेटा, आप लोग समझ जाएगा, सब्ट्रहेंड, इट्स अ शॉर्ट फॉर्म आई हैव यूज्ड हियर. ओके,